क्या एक सिंपल डिटॉक्स वाटर आपके बॉडी का सारा टॉक्सिन आपके बॉडी से बाहर निकाल सकता है? क्या आपको फ्रेश और ग्लोइंग बना सकता है? डिटॉक्स वाटर में होता है लेमन, ककम्बर और मिंट, जो डाइजेशन को बूस्ट करता है और मेटाबॉलिज्म फास्ट करता है। ये आपके स्किन को ग्लोइंग बनाता है और एक्ने को नेचुरली रिड्यूस करता है। डेली डिटॉक्स वाटर पीने से बॉडी में से टॉक्सिन्स फ्लश आउट होते हैं और हाइड्रेशन लेवल हाई रहता है। प्लस ये एक नेचुरल वेट लॉस ड्रिंक भी है, जीरो शुगर और फुल रिफ्रेशमेंट। तो अगली बार प्यास लगे तो कोल्ड ड्रिंक नहीं, एक ग्लास डिटॉक्स वाटर पीना, अपने आप को फ्रेश महसूस करोगे और स्किन भी ग्लोइंग होगी।